हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे इंग्लिश प्राइमर का पेज नंबर 19, जिसका टॉपिक है आपका साउंड ऑफ वॉवल ए। यानी कि हमें ये जो टॉपिक है उसका मतलब है कि वो शब्द यहाँ पर लिखे जाएंगे या बोले जाएंगे जो ए की आवाज़ यानी कि ए की ध्वनि निकालते हो, यानी कि जिसमें एक ही आवाज़ आती है। तो रीड द वर्ड्स अलाउड, यानी कि ये वाले जो वर्ड्स हैं नीचे जो लिखे हैं इन्हें हमें जोर जोर से पढ़ना है। कैसे? BAG बैग, BAT बैट, JAM जैम, CAR कार, VAN वैन। तो BAG बैग, बैग आपका बैग स्कूल बैग होता है ना, ये वही वाला बैग है। तो इसमें BAG बैग, इसमें एक ही आवाज़ आ रही है जब हम बोलते हैं, जैसे कि बैग तो ए आता है या नहीं? आता है नहीं? यस। बैट, बैट से आप खेलते हैं तो BAT बैट, तो बैट तो इसमें भी ए की आवाज़ आ रही है ना। हाँ, ऐसे इन शब्दों में एक ही आवाज़ आती है। और ए क्या है हमारा? वॉवल। रीड सम मोर वर्ड्स विद ए साउंड, यानी कि हम यहाँ पे और भी बहुत सारे वर्ड्स हैं जिन शब्दों में ए की आवाज़ आती है वो यहाँ पर लिखे गए हैं। जैसे कि ये जो वर्ड है ये इसमें AD ज़रूर आएगा इस वाली लाइन में। जैसे कि ये ग्रीन कलर की जो लाइन है यहाँ पर रो में, उसमें AD ज़रूर आएगा। जैसे कि MAD मैड, PAD पैड, SAD सैड, TAD टैड। अब हम नेक्स्ट लाइन पर जाएंगे, जो लाइन आपकी क्या है? येलो। तो इस लाइन में AG, तो क्या लिखेंगे हम? RAG रैग, SAG सैग, TAG टैग, WAG वैग। अब नेक्स्ट लाइन है आपकी पर्पल। तो इस पर्पल लाइन में आपको जो लेटर दिए गए हैं A और M, ये दोनों लास्ट में ज़रूर आएंगे। जैसे कि DAM डैम, HAM हैम, RAM रैम, SAM सैम। है या नहीं? हाँ। अब नेक्स्ट है आपकी पिंक। पिंक जो रो है आपकी यहाँ पे, इसमें क्या लेटर है? A और N, यानी कि N। तो BAN बैन, CAN कैन, MAN मैन, PAN पैन। नेक्स्ट है आपकी लाइन ब्लू, और ब्लू में AP यानी कि ऐप। तो इसमें क्या बनेगा? CAP कैप, LAP लैप, MAP मैप, SAP सैप। ठीक है। नेक्स्ट है आपकी लास्ट लाइन है जिसका कलर है आपका ऑरेंज, और इसमें AT एट। तो इसमें लास्ट में जो वर्ड्स, यहाँ जो वर्ड्स आएंगे वो उसके लास्ट में एट जरूर आएगा। जैसे कि CAT कैट, MAT मैट, PAT पैट एंड लास्ट RAT रैट। तो जैसे मैंने आपको अभी पढ़ाया है पूरा बुक में, ऐसे ही आपको भी प्रैक्टिस करनी है। ठीक है। और आपको प्रैक्टिस करनी है, और प्रैक्टिस करने के बाद आपको जैसे मैंने बोला था कि जोर जोर से थोड़ा पढ़ना है, ऐसे आप पढ़ेंगे। ओके, हैव अ गुड डे।